गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों से एक मैं क्विक रेसिपी शेयर करती हूँ। आपको क्या करना है, ब्राउन शुगर लेनी है, बटर लेनी है। बटर और ब्राउन शुगर को अच्छे से आपको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छी तरीके से। फिर उसको आपको ब्रेड के ऊपर स्प्रेड करना है और फिर उसको हमें एक फ्राई पैन के अंदर बहुत अच्छे से रोस्ट कर लेनी है। और सच में गाइस, ये इतनी क्रिस्पी और यमी रेसिपी बनती है, बहुत ज़बरदस्त। क्विक ब्रेकफास्ट आपका इतनी जल्दी से रेडी हो जाएगा, बहुत जल्दी। थैंक यू सो मच।